देखो बारिश हो रही है, पीछे देखो एक बार, कितना ज़्यादा सुंदर नज़ारा है। इससे ज़्यादा सुंदर नज़ारा मैंने आज तक नहीं देखा। और बारिश भी हो गई है अब तो और भी सुंदर आएगा यहाँ का नज़ारा। देखो कितने टॉप पे है अभी हम। मेरा मन कर रहा है और टॉप पे जाऊँ। एकदम हल्की सी बची थी, लेकिन बारिश हो गई तो हम ट्रैवलिंग और नहीं कर सकते। पर बहुत ब्यूटीफुल नज़ारा है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। बाय। बात कोई शानी लिख दूं के तेरे पे, कहानी लिख दूं के मैं खुद ने राजा लिखना चाहूं तने मेरी रानी लिख दूं के। बात कोई शानी